तो कैसे हैं आप लोग? Keep it real. विवान आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। चलो मम्मी पास चलो। भैया मम्मी को तो बोल। तुलसी जल्दी जाना। थोड़ा दूर की रेंज में खेलो तुलसी। मम्मी के पास मारो बेटा बॉल को। मार दो। हाँ हाँ ठीक करो। तू भी खेल जाके यहाँ बैठ मत। ये हमारी विभू ने बॉल। जाओ खड़े हो जाओ खड़े हो जाओ। यार तुलसी ये खड़ा है, इसका ध्यान रखियो। ये पानी लगाने के लिए होता है। इसे पेपर निकाल दी, पेपर दे इसे। चलो भाई ये देखो कुछ हटल्स। लौट के आना था तुलसी। चल उधर से आइए चल के। चल कोई नहीं चल उधर से ना और फिर बाद में चलेंगे। ओ भयंकर चैंपियंस ऑफ द चैंपियन। हाँ हाँ तो वही नहीं अभी चढ़ गई है ये। भाई ठीक ठाक हाइट है पर इसमें पता नहीं चल पा रही है। देखो एक्चुअली नेहा आराम से देख के। ये मजबूत कर ले तब उधर से ले लो।
अरे है ये इधर पकड़। अच्छा उधर भी जाएंगे अभी। तुलसी तू तो गई नहीं। चल पहले बंजी जंपिंग में आ जाओ, कंटिन्यू करो। बंजी जंपिंग? कौन सी बंजी जंपिंग? कहाँ से कूदने का है? ये नहीं सीधी है। हाथ ना चिपका के रख रस्सी से, कोनिया रस्सी से चिपका के रख, कोनिया कोनी। हाँ ऐसे चल कोनी चढ़ जा चढ़ जा। यार थोड़ा है ये सीधा है थोड़ा। ओ चढ़ जा भाई चढ़। नहीं इधर इसमें इसी तरफ से उतरना है। हाँ इधर से आजा आजा राम राम से। पैर हाथ तब तक मत छोड़िए जब तक पैर सेट ना हो जाए। आराम दे दिशा। आ जाएगी उतर जाओ, निकलो भाई को लेकर आइयो। चढ़ जा। वो भयंकर सारी एक्टिविटीज है मतलब इतना सही है। हाँ हाँ अरे भाई को भी डाल दे। ए भाई को डाल देने। हाँ ये जुड़ देखते रहिए भाई गाड़ जामे चले। भाई को देख वो हाथ से नाच रहा। वो देखो हाथ से ये क्या खा रहा है? चल ऐसे डाल इसमें। पहले से घेर दे फिर तो चली जाएगी। वो पत्थर हटा दो, अंदर पत्थर तो नहीं पड़ा वो अंदर भी। वायु डर रहा, वायु डर रहा। नहीं खड़े होके चलो, खड़े होके इसे गोदी में पकड़ रख। ये जंप ले लेगा बहुत ऊंची। वो देखो ये सो रहा है। गिर जाएगा नहीं यार। माई लग रही है बच्चे भी।
पकड़ ही नहीं रही। हेलमेट पहन के नहीं? अच्छा। खुद के ही चोट न लग जाएगा।